हाँ जी, कैसे हो मित्रों? मौज चल रही है? अगर नहीं चल रही तो फिर से चला देते हैं मौज। घर पे बैठे-बैठे हो गए थे भाई हम बहुत ज़्यादा बोर, ऑफिस का हमारा सारा काम हो गया था खत्म। तो नींद आने लगी थी दोपहर के टाइम में, वैसे ही पता है खाना-पीना खा के नींद आती है और मेरा तो वैसे ही वर्क फ्रॉम होम है। ज़ाहिर-सी बात है नींद तो आएगी आएगी। तो इस बोरियत को दूर करने के लिए मैं सोच रहा था थोड़ा कहीं घूम के आऊँ। जस्ट अभी-अभी मैंने ना अभी कुछ ऐसे ही देख रहा था वीडियोज़, रील्स वगैरह देख रहा था। तो मेरे आगे ना एक अरावली हिल्स है जो लियोपर्ड ट्रेल के नाम से भी जाना जाता है, अरावली हिल्स। तो मैंने सोचा चलो वहाँ घूम के आते हैं, वैसे भी मैं वहाँ पे कभी गया नहीं हूँ, फर्स्ट टाइम होगा। तो चलते हैं अब वहाँ की राइड के लिए। एक राइड भी हो जाएगी छोटी सी, और जो ये बोर हो रहे थे, नींद आ रही थी इतने, अभी जस्ट मैं फ्रेश होके आया हूँ, मुँह हाथ धो के एकदम प्रॉपरली ताकि नींद ना आए। तो चलते एक छोटी सी राइड पे, दिखाते हैं आपको कैसी है अरावली हिल्स। गुड़गांव में जो है यहाँ से ऑलमोस्ट आई थिंक 50 किलोमीटर या 60 किलोमीटर है, मैंने अभी चेक भी नहीं किया। तो मिलते हैं आपको डायरेक्ट गाड़ी के ऊपर। बाय। इतनी प्यारी सड़क के बीच तो बढ़िया गाड़ी का स्पीड में कट रखा था ना, मजा आ रहा था गाड़ी चलाने में। लेकिन सीन क्या हुआ कि मैंने वीडियो ही ऑन नहीं करी, वीडियो ही ऑफ रह गई, मैं क्लिक करना ही भूल गया था। वही थी, अब जहाँ किसी और बहुत अच्छी दिख रही है आगे तक, तो कितना मजा आया कितना नहीं। आपके 5 किलोमीटर मतलब इन गाँवों के अंदर से निकलने का भी अलग ही मजा है। छठीगढ़ गाँव है आई थिंक। ये अभी मैंने पीछे एक बोर्ड देखा था ना कि छठीगढ़ विदेश करके था, तो छठीगढ़ गाँव है मेरे साथ। ले लिया रॉन्ग साइड, आगे स्पीड स्पीड में आगे निकल गए ज्यादा ही, उधर से कट था, वो वाला कट है। स्पीड इतनी तेज थी कि ये कट मैंने देखा भी नहीं और मैं आगे भी निकल गया इससे, यहाँ से। भाई साहब क्या चल रही थी यार, ये खेतों के बीच में से गाड़ी निकाल के लाए हैं। ओहो, अलग ही स्पीड से भाग रही थी गाड़ी तो। क्या कह रहा है? हाँ, लगता है धीरे, लेकिन वो बहुत तेज चल रहा है। तो भाई रोड देखो कितनी प्लेन है, गाड़ी भगाओ लेकिन हमेशा ही प्लेन रोड पे, खाली जगहों पे। कभी भी भीड़ भाड़ में तो गाड़ी से भगानी ही नहीं चाहिए, तो भगानी वैसे भी नहीं चाहिए यार। लेकिन थोड़ा सा इंजॉय होता है, जरा सा मूवमेंट का, इस इंजॉय को बस थोड़ी देर का ही रखो तो ज़्यादा अच्छी बात है, लंबे टाइम तक उसकी जगह रखो। दिल्ली में पधारने के लिए आपका धन्यवाद, ऑफिशियली हम दिल्ली से बाहर चले गए। वो देखा तो, आपको कभी दिल्ली से
बाहर आ गए हैं। ओ शिट, ये क्या है? रास्ता तो सामने से दिखा रहा है। ओए, पुलिस की चेकिंग हो रही है, गाड़ी की नंबर प्लेट मुड़ी हुई है। अभी हो जाता सीन भाई, अभी सीन होते होते बचा है। आगे भी हो रही है क्या चेकिंग? आगे भी चेकिंग हो रही है। ओए होए, फोन लगा हुआ है, पुलिस वाले अगर देख भी लेंगे ना तो चौथ करते हैं भाई, बवाल मत। स्पीड ब्रेकर यार कितने हैं इस जगह पे? भाई कितनी अच्छी रोड चल रही थी अभी पीछे, और एकदम से ये हम लोग किसी गांव के अंदर आ गए। अब ये मतलब है तो शहर ही, देख गुड़गांव कौन सा गांव है, बट आगे पीछे के खेत ऐसे गांव टाइप के लगता है ना। तो भाई स्पीड ब्रेकर कितने हैं? तो भाई ये धर्मपुरा करके एक विलेज पड़ता है, अभी जस्ट इसको हमने क्रॉस किया है। तो यहाँ से अब हमें लेना है राइट। तो सीधा भी रास्ता है, पर सीधा ना 10 मिनट डिले दिखा रहा है। कोई नहीं, जो गूगल मैप दिखाएगा शॉर्ट रास्ता उसी पे चलेंगे। लो जी भाई, 1 2 3 16 हाईवे लग चुका है उस टाइम पे। तो भाई हम लोग अरावली हिल्स पे पहुंच गए थे। ये रहे अरावली हिल्स। अरावली के पहाड़ मैं यहाँ पे पहली बार आया हूँ। वो मेरे को देख के, इतना तगड़ा व्यू देख के मुझे भाई शौक लग गया कि इतने बड़े बड़े पहाड़ भी है क्या हमारे आसपास में। भाई हमारे सामने है अरावली हिल्स, अरावली के पहाड़। वो रहे। अब इसके ऊपर चढ़ते हैं, देखते हैं कहाँ से गाड़ी जाएगी। किस पे गाड़ी धीरे चलाएं, धीरे ही तो नहीं चल पा रही। ठीक है भाई, देख के चलाएंगे। ये ले भाई मोड़ दी, यहाँ पे गाड़ियाँ आ रखी हैं। मंदिर है।
खत्म हो चुका है, पता तेरे को हमारी लोकेशन। हम लोग बस घूम रहे थे अब। और मैं भी यहाँ पे ख़त्म हो गया, ये यहीं पे ख़त्म है ना। जंगल कैफ़े और आगे पूल भी है, पता तेरे को भाई। अरावली के पहाड़ों में एक गांव भी बसा हुआ है, मैं पहली बार देख रहा हूँ। देख रहा गांव, तो भाई साहब ये प्रॉपरली एक गांव है, लिटरली लोग यहाँ पे रहते हैं। गांव है ये अरावली के हिल्स में भी। मैं पहली बार देखा ये चीज़ यहाँ पे। आगे रोड खराब है, इसका मतलब मुझे लग रहा है ये यहीं तक का था बस, है ना। ये यहीं तक था क्या? आगे रोड है, आगे भी पहाड़ है भाई। यार वो जो यहाँ पे नदी सी है वो किधर को होगी पता है तेरे को? तू तो खुद पहली बार आ रहा है, वो ढूंढनी पड़ेगी हमें अच्छे से भाई। यहाँ पे तो ऑफ रोडिंग भी चल रही है। आई थिंक यही लास्ट पॉइंट है क्या इसका? डक एंड डॉग यहाँ पे यार लास्ट पॉइंट है इसका। लास्ट पॉइंट में भी यही है, तो इसके आगे तो कहीं पे भी रोड है ही नहीं, यही लास्ट पॉइंट है इसका। वो बहनचोद, लगते लगते बची है मेरे अभी। नहीं है ना? तो गाइस यही थे अरावली के पहाड़, यही थे अरावली हिल्स। तो मैंने इसमें जैसे कि पूरा कुछ तो दिखाई दिया है, अभी वीडियो में आप देख ही लोगे हैं। बाकी तो इसमें कुछ ऐसा खास नहीं था, मतलब हम लोग ने ऐसी जाके राइड करी है बस। इसके रोडों पे देखी थी, रोड बड़ी अच्छी थी यहाँ पे। सबसे मेन है कि भाई कट्स पे ना स्पीड ब्रेकर बहुत खतरनाक है यहाँ पे। कभी भी कट्स लोगे ना तुरंत स्पीड ब्रेकर आएगा, तो भाई मतलब एक स्पीड में ही कम से कम स्पीड में चलना पड़ता है। क्योंकि मेनली बंदे क्या करते हैं कि स्पीड में ना लीन करने की कोशिश करते हैं। मैंने भी वही 2-3 बार ही करी थी, लेकिन स्पीड ब्रेकर आया तो मैं तो 2-3 बार बच और गया था गिरने से। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो ठीक है, ऐसी राइड करने के लिए तो मज़ेदार है, इतना कुछ खास नहीं। हाँ लेकिन अंदर कैफे वूफे अच्छे हैं, अगर कभी वीकेंड पे प्लान बने या घूमने उमने का कभी मन करे ना तो आ सकते हो आप लोग। बाकी इतना कुछ खास नहीं है यहाँ पर। है नॉर्मल राइड्स वगैरह भी करके, ग्रुप राइड भी कर सकते हो, मतलब मौज मस्ती की राइड। वीडियो शूट सबसे ज़्यादा हो रही थी यहाँ पे, वीडियो शूट के लिए ही ज़्यादा लोकेशन फेमस है। बाकी ऐसा कुछ था नहीं। चलो इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। बाकी जल्दी से सब्सक्राइब कर देना, लाइक ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना। कमेंट में बताना कि कैसी लगी ये वाली राइड आज की।